सवाल जो टेक्निकल इंटरव्यू में पूछा जाता है, ट्रांसफॉर्मर में से हमिंग की आवाज क्यों आती है? इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमारे लिए जरूरी है इससे पहले यह जानना कि मैग्नेटोस्ट्रिक्शन क्या है। मैग्नेटिक फील्ड के अपने दो बहुत बेसिक से नियम हैं जिनको मैग्नेटिक फील्ड नहीं तोड़ता। पहला नियम यह है कि दो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कभी भी आपस में एक दूसरे तो टच नहीं करती है। और दूसरा नियम यह है कि जब बहुत सारी लाइंस एक साथ निकलती है तो उन सभी के बीच में बराबर दूरी होती है, जिससे यह कहा जा सकता है कि मैग्नेटिक फील्ड एक गोलाकार या सर्कुलर शेप में ट्रैवल करती है। लेकिन अब अगर हम छोटे ट्रांसफॉर्मर के कोर का आकार देखें तो यह स्क्वायर या रेक्टेंगुलर शेप का होता है। इसका मतलब इसका मतलब यह हुआ कि किनारे वाले हिस्से में मैग्नेटिक फील्ड नहीं जाता। मतलब अगर वो मटेरियल वहां से निकल लिया जाए तो ट्रांस